So next, let us look at some word questions. So इस question में दिया है, if x plus 1 is a factor of this polynomial, cubic polynomial, find the value of a and b if 2a minus 3b is equal to 4. So let p of x is equal to 2x cube plus ax square plus 2bx plus 1. According to this problem, if you can see, x plus 1 is a factor of this. इसको हम p of x मान लिया. So given that x plus 1 is a factor of p of x. So what does factorization theorem and remainder theorem say? If x plus 1 is a factor of p of x, this should imply p of minus 1 should be equal to 0. X ke place mein minus 1 put karne pe 0 aana chahiye. This implies p of minus 1 ka matlab kya hai? 2 times minus 1 ka whole cube plus a times minus 1 ka whole square plus 2b times minus 1 plus 1 should be equal to 0. So minus 2 plus a minus 2b plus 1 is equal to 0. A minus 2b is equal to 1. A minus 2b is equal to 1. So this is one equation. So according to the problem again, 2a minus 3b ka value 4 diya gaya hai. Let us consider this as the second equation. So now you have two equations in a and b. Wo dono ko solve kiya to a and b aana chahiye. So is equation ko main 2 se multiply karta hu. First equation ko first equation times 2 implies 2a minus 4b is equal to 2. 2a minus 3b is equal to 4. This is the second equation. So, एक से एक minus किया तो 2a minus 2a cancel हुआ. 3b minus 4b minus b is equal to 2 minus 4 is minus 2. So, b is equal to 2. B का value 2 हो गया. So, put the value of b in any one of the equations. So, a minus 2 into 2 is 4 is equal to 1. So A is equal to 1 plus 4 is 5. So B ka value 2, A ka value 5. Simple. So here this is combination of the chapter of polynomials and linear equations. So yaha question mein diya hai, x plus 1 is a factor of this. So aapko polynomials mein top concept ye hai ki p of minus 1 0 होना चाहिए. वहां से एक equation आया. The second equation is given. We have solved the simultaneous equations. Next question. Angles of a triangle are x, y and 40 degrees. If the difference between two angles x and y is 30 degrees, find x and y. बोल रहा है कि एक triangle है A, B, C मान लीजिए. इसमें एक एंगल दे रहा है कि 40 डिग्रीज, एक एंगल x, एक एंगल y. डिग्रीज में ले लीजिए. सो द डिफरेंस बिटवीन दीज टू एंगल्स इज 30 डिग्रीज. इसका मतलब है मान लीजिए x बड़ा है. सो x माइनस y इज इक्वल टू 30, राइट? बट ट्राइंगल का सम ऑफ द एंगल्स कितना होना चाहिए? x प्लस y प्लस 40 शुड बी इक्वल टू 180. Sum of the angles should be 180. So x plus y ka value 140 hona chahiye na. So this is the second equation. So x minus y is 30. X plus y is given as, sorry, x minus y is given as 30 degrees. And x plus y, from the angle sum property of a triangle, it has to be 140 degrees. So dono ka add kiya, 2x is equal to 170. 5, x is equal to 175 by 2. Sorry, 170 by 2 है ना? That is equal to कितना?
85. लास्ट में यूनिट्स लिख लीजिए डिग्रीज. सो y इज इक्वल टू हाउ मच, x माइनस 30 व्हिच इज इक्वल टू 55 डिग्रीज. सो x 85 डिग्रीज, y 55 डिग्रीज. इजी. सो डिफरेंस इज 30 डिग्रीज. सारा एंगल सम किया तो 180 डिग्री सारे ट्रायंगल का. नेक्स्ट क्वेश्चन. सो टू नंबर्स आर इन द रेशियो 5:6. इफ 8 इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम ईच द रेशियो बिकम्स 4/5. फाइंड द नंबर्स. दो नंबर्स है जिसका रेशियो 5:6. सो लेट द नंबर्स बी x एंड y. अकॉर्डिंग टू द प्रॉब्लम x by y इज इक्वल टू 5/6 है ना. द रेशियो ऑफ दीज टू नंबर्स इज 5/6. एंड वॉट इज द सेकेंड इंफॉर्मेशन. इफ 8 इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम ईच देन द रेशियो इज 4:5. इसका मतलब x में से 8 सब्ट्रैक्ट किया, y में से 8 सब्ट्रैक्ट किया, अब रेशियो लिया, अब कितना है 4:5. You're asked to find x and y. So क्या करेंगे हम, इसको सॉल्व करेंगे. 6x is equal to 5y. 6x is equal to 5y. This is the first equation. 5 times x minus 8 is equal to 4 times y minus 8. This implies 5x minus 40 is equal to 4y minus 32. This implies 5x minus 4y is equal to 40. उस तरफ गया तो 40 minus 32 is 8. So this is the second equation. So दोनों equations को solve किया तो you get the value of x and y. कौन सा method use करेंगे? ठीक है? For a change cross multiplication use करेंगे. So 6x minus 5y is equal to 0. Homogeneous. इसका मतलब c का value 0 है. 5x minus 4y minus 8 is equal to 0. Okay. So coefficients 6 minus 5, 0. 6 minus 5, 0. दो बार. Okay. यहां 5 minus 4 minus 8. 5 minus 4 minus 8. This is not required. This is not required. X, Y, 1. Cross multiplication. Cross multiplication. Cross multiplication. X divided by. Minus 5 into minus 8 is plus 40. 0 into 4, 0 ho gaya. Is equal to Y by. 0 into 5 is 0. Minus of minus 8 into 6. So plus 48 is equal to 1 divided by 6 into minus 4 is minus 24. Minus of minus 25 is plus 25, which is equal to 1 simply. So this implies x by 40 is equal to 1 and y by 48 is equal to 1. Iska matlab x is equal to 40 and y is equal to 48. So these are the required numbers. So first, initially the numbers are 40 and 48. So the ratio is 5:6 initially. 8 subtract karne ke baad ye 32 ho jayega ya 40 ho jayega. 32:40. 8 4s are 8 5s are 4:5 ratio hoga. So even if you check the information which is given in the question seems to be getting satisfied. Clear? Agla question mein jayenge. The difference between two numbers is 642. When the greater is divided by the smaller, the quotient and remainder is 8 and 9. Find the numbers. So let the numbers b x and y, two numbers, and x is greater than y. मान लीजिए x बड़ा है, y छोटा है. बड़ा number को x मान रहा हूँ, छोटे number को y मान रहा हूँ.
सो व्हाट इज द फर्स्ट इंफॉर्मेशन, द डिफरेंस बिटवीन टू नंबर्स इज 642, इसका मतलब x माइनस वाई इज 642. व्हाट इज द सेकेंड इंफॉर्मेशन, व्हेन द ग्रेटर इज डिवाइडेड बाय द स्मॉलर, x को आप y से डिवाइड किया तो द कोशेंट एंड रिमाइंडर आर 8 एंड 19. कोशेंट 8 आया, रिमाइंडर 19 आया. ओके, सो फ्रॉम दिस इंफॉर्मेशन कैन यू फाइंड ए रिलेशन बिटवीन x एंड y? कर सकते हैं ना. सो आपको पता है डिविडेंड शुड बी इक्वल टू डिवाइजर इनटू कोशेंट प्लस रिमाइंडर. सो x इज इक्वल टू 8y प्लस 19, दिस इज द सेकेंड इक्वेशन. सो आपके पास दो इक्वेशन है, x एंड y निकाल दीजिए. कौन सा मेथड यूज करेंगे? सब्स्टिट्यूशन यूज करेंगे. इसमें इजी लग रहा है क्योंकि x इज गिवन. सो x के प्लेस में आप 8y प्लस 19 माइनस y इज इक्वल टू 642. 7y इज इक्वल टू 642 माइनस 19, 623. सो y इज इक्वल टू 623 डिवाइडेड बाय 7. 7 8s आर 56. 63. 7 9s आर 63. सो y इज सिंपली 89. सो व्हाट इज x? X इज इक्वल टू y प्लस 642. दैट इज इक्वल टू 642 प्लस 89. सो 731. सो फाइनली हेंस x इज इक्वल टू 731 एंड y इज इक्वल टू 89. सो दीज आर द रिक्वायर्ड नंबर्स. नेक्स्ट क्वेश्चन में जाएंगे. सो ए टू डिजिटेड नंबर इज थ्री मोर देन फोर टाइम्स द सम ऑफ इट्स डिजिट्स. एक टू डिजिटेड नंबर का बात कर रहे हैं. ए टू डिजिटेड नंबर इज थ्री मोर देन फोर टाइम्स द सम ऑफ द डिजिट्स. इफ 18 इज एडेड टू द नंबर द डिजिट्स गेट रिवर्स्ड. फाइंड द नंबर. सो एक टू डिजिटेड नंबर का बात कर रहे हैं. सो लेट द टू डिजिटेड नंबर बी ए बी. ए बी का मतलब ए इंटू बी नहीं है, ध्यान दे दीजिए. लेट द टू डिजिटेड नंबर बी ए बी. दैट मीन्स टेंस डिजिट इज इक्वल टू ए एंड यूनिट्स डिजिट इज इक्वल टू बी. टेंस डिजिट इज ए, यूनिट्स डिजिट बी मान लीजिए. क्लियर? अब देखिए फर्स्ट इंफॉर्मेशन क्या है. द टू डिजिटेड नंबर इज थ्री टाइम्स, थ्री मोर देन फोर टाइम्स द सम ऑफ द डिजिट्स. ये टू डिजिटेड नंबर का वैल्यू क्या है? वैल्यू ऑफ ए बी इज इक्वल टू 10 टाइम्स ए प्लस बी. ये समझ में आता है? फॉर एग्जाम्पल 56 है, एक नंबर 56 है, यूनिट्स डिजिट 5 है, टेंस डिजिट 6 है. सॉरी, टेंस डिजिट इज 5, यूनिट्स डिजिट इज 6. सो 56 का वैल्यू यूजिंग 5 एंड 6 लिखना है. सो क्या होगा? 10 टाइम्स 5 प्लस 6 टाइम्स 1 होगा. दिस इज द वैल्यू ऑफ दिस नंबर. सो अगर मेरा टू डिजिटेड नंबर ए बी है तो उसका वैल्यू क्या होगा? 10 टाइम्स ए प्लस बी. समझ में आ रहा है? सो द टू डिजिटेड नंबर इज, इसका मतलब द वैल्यू ऑफ द टू डिजिटेड नंबर इज, सो अकॉर्डिंग टू द प्रॉब्लम द वैल्यू ऑफ द टू डिजिटेड नंबर विच इज 10 ए प्लस बी इज थ्री मोर देन फोर टाइम्स द सम ऑफ द डिजिट्स. इसका मतलब फोर टाइम्स सम ऑफ द डिजिट्स ए प्लस बी कर लीजिए. इससे भी थ्री ज्यादा है ये. इसका मतलब इसको प्लस थ्री करने के बाद ये वाला नंबर आ रहा है. सो द वैल्यू ऑफ द नंबर इज थ्री मोर देन फोर टाइम्स द सम ऑफ द डिजिट्स. क्लियर? सो दिस इज वन इंफॉर्मेशन. इसका मतलब है 10 ए प्लस बी इज इक्वल टू 4 ए प्लस 4 बी प्लस 3. दिस इंप्लाइज 6 ए माइनस 3 बी इज इक्वल टू 3. फर्स्ट इंफॉर्मेशन. What is the second information? If 18 is added to this number, the digits gets reversed. इसका मतलब है इस नंबर का जो वैल्यू है इसको आप 18 ऐड किया तो क्या हो रहे हैं? डिजिट्स रिवर्स हो रहे हैं. इसका मतलब ये नंबर जो है वो बी ए बन रही.
डीए का मतलब वैल्यू कितना है, 10b प्लस ए है ना, ये समझ में आ रहा है? बोल रहा है कि इस नंबर को इफ यू ऐड 18 टू द वैल्यू ऑफ दिस नंबर द डिजिट्स बिकम रिवर्स. इसका मतलब उसका वैल्यू क्या हो जाएगा, ए बी बिकम्स बी ए, सो 10b प्लस ए हो जाएगा. दिस इंप्लाइज आप सब कुछ एक तरफ लेके जाइए, 9a माइनस 9b इज इक्वल टू माइनस 18, विच इंप्लाइज 9 कैंसिल किया तो a माइनस बी इज इक्वल टू माइनस 2. सेकेंड इक्वेशन, 9 कॉमन लेके आप कैंसिल किया तो a माइनस बी इज इक्वल टू माइनस 2 हो जाएगा. सो यू हैव द फर्स्ट इक्वेशन. यहां भी आप थोड़ा सा कैंसिलेशन कर सकते हैं. देखिए 3 आप कॉमन लेके कैंसिल किया तो 2a माइनस बी इज इक्वल टू 1. दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन. सो सॉल्विंग, सो 2a माइनस बी इज इक्वल टू 1 एंड a माइनस बी इज इक्वल टू माइनस 2. सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, माइनस प्लस प्लस, माइनस बी प्लस बी कैंसिल हो गया, a इज इक्वल टू 3 एंड b इज इक्वल टू a प्लस 2 विच इज 5. सो a इज 3 एंड b इज 5. दैट मीन्स द रिक्वायर्ड नंबर इज इक्वल टू 35. सो वंस यू गेट द आंसर, एक बार चेक करेंगे मेरा आंसर जो क्वेश्चन में दिया हुआ कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं. सो मेरा नंबर है 35. सो ए टू डिजिटेड नंबर इज 3 मोर देन 4 टाइम्स द सम ऑफ इट्स डिजिट्स. सम ऑफ द डिजिट्स क्या है, 8 इंटू 4 कर लीजिए, 32 से कितना एक्स्ट्रा है, 3 एक्स्ट्रा. सो दिस नंबर इज 3 मोर देन 4 टाइम्स द सम ऑफ द डिजिट्स, राइट. इफ 18 इज एडेड टू दिस, 35 को 18 ऐड कर लीजिए, क्या आ रहे हैं, 53. देखिए डिजिट्स रिवर्स हो गया, 35 को 18 ऐड करने के बाद डिजिट्स रिवर्स हो गया. क्लियर है क्या नहीं? सो इट सीम्स दैट ऑल द कंडीशंस गिवन इन द क्वेश्चन आर बीइंग सैटिस्फाइड, हेंस आवर आंसर इज राइट. नेक्स्ट क्वेश्चन में जाएंगे. Next question is, a fraction is such that if the numerator is multiplied by 3 and denominator is reduced by 3, you get 18 by 11. Numerator is increased by 8 and denominator is doubled, you get 2 by 5. Find the fraction. Ek fraction ka baat kar rahe hain. So let the fraction be x by y. Ab according to the problem, if the numerator is multiplied by 3, is kamatlab 3x, and denominator is reduced by 3, is kamatlab y minus 3, then the fraction becomes 18 by 11. Is kamatlab 3x by y minus 3 is equal to 18 by 11. And if the numerator is increased by 8, is kamatlab x plus 8, 8 bada hai, and denominator is doubled, 2y, then the fraction is equal to 2 by 5. So, जो भी इंग्लिश में इंफॉर्मेशन दिया है, I have just converted them into mathematical expressions or equations. So, अब आपको सॉल्व करना है. इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया तो 33x is equal to 18y minus something like 54, right? यहां से 5x प्लस 40 इज इक्वल टू 4y. सो यू जस्ट नीड टू सॉल्व दीज टू इक्वेशंस. सो द इक्वेशंस आर 33x माइनस 18y इज इक्वल टू माइनस 54, 5x माइनस 4y इज इक्वल टू माइनस 40. सो अगेन कैसे सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, इस इक्वेशन को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे. सो विल मल्टीप्लाई दिस विद 2 एंड दिस विद 9.
सो 66x माइनस 36y इज इक्वल टू माइनस 108, 45x माइनस 36y इज इक्वल टू माइनस 360, माइनस प्लस माइनस ये दोनों कैंसिल हो गया, 66 माइनस 45, 21x इज इक्वल टू ये माइनस जो है ये प्लस हो गया ना, सो 360 माइनस 108, सो 252, सो x इज इक्वल टू 252 बाय 21, 1 जर 21, 42, 2 जर, सो 12 टाइम्स कैंसिल हो गया, सो x इज इक्वल टू 12. So if you substitute x is equal to 12 in any of these equations, so my isme substitute karta hu. So 5 into 12, 60 plus 40 is equal to 4y. 100 is equal to 4y. Y is equal to 100 by 4, which is equal to 25. So x ka value kitna hona chahiye? 12. Y ka value 25. Hence the fraction is simply 12 by 25. अब आप चेक भी कर सकते हैं. फर्स्ट इंफॉर्मेशन के हिसाब से न्यूमरेटर मान लीजिए 3 टाइम्स किया 36, डिनोमिनेटर से मान लीजिए 3 माइनस कर लीजिए, ये 22 हो जाएगा. सो ये फ्रैक्शन जो है कैंसिल करने के बाद 18 बाई 11 आ रहा है, राइट? दैट मींस आवर आंसर इज राइट. सेकेंड इक्वेशन को भी आप चेक कर सकते हैं. So I hope you are understanding how to convert